दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हाउ टू सिलेक्ट एमबीए कॉलेजेस। राइट, वो भी बेस्ट कॉलेजेस कौन से हैं एंड उसको कैसे सिलेक्ट करें। राइट, और आजकल वैसे ये हो रहा है ना कि जैसे बहुत सारे कॉलेज हैं तो उनमें ऐसे आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए भी आपको बोलते हैं हाँ हमारे कॉलेज में प्लेसमेंट अच्छी है। सिंपली आप एमबीए क्यों कर रहे हैं? एमबीए आप अच्छी प्लेसमेंट के लिए कर रहे हैं, अच्छी जॉब के लिए कर रहे हैं, सिर्फ कागजों के लिए तो नहीं कर रहे हैं ना। तो आपको कॉलेज अच्छे से अच्छा सेलेक्ट करना होगा, आपको बेकार कॉलेज नहीं सेलेक्ट करना है। तो आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सब के बारे में बात करने वाले हैं, जो कॉलेज को कैसे सेलेक्ट करें एंड कैसे अच्छे कॉलेज में हम जाएं। राइट, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली जो चीज़ है आपको अच्छे कॉलेज में जाने के लिए वो है एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए अच्छी तैयारी करना, मतलब अच्छी काफ़ी ज़्यादा अच्छी तैयारी करना, तभी आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा। अगर आपको जेन्युइनली आप एमबीए करना चाह रहे हैं, वो भी अच्छे कॉलेज से अगर आपको ज़रूरत है, तो आपको अच्छे से एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर की तैयारी करनी होगी, जिससे आपको मतलब अच्छे कॉलेज मिलने में आसानी रहेगी। क्योंकि अगर एमबीए बेकार कॉलेज से कर लिया ना तो कोई फ़ायदा नहीं है, आपको कुछ नहीं होगा, बस एक डिग्री मिल जाएगी, दैट्स इट, और कुछ नहीं होगा। तो आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी करनी है, 100% फ़ोकस के साथ आपको तैयारी करनी है, तभी आप मतलब एंट्रेंस एग्ज़ाम में या फिर 90 या फिर 96 परसेंटेज ला पाएंगे या फिर 80, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो आपको 100% टारगेट कर रखना है एंड उसके बाद आपको तैयारी करनी है, तभी आप इतने परसेंटेज ला पाएंगे। राइट, तो दोस्तों जो दूसरी चीज़ है वो है आपको अच्छा कॉलेज सेलेक्ट करना है। सिंपली आपको वही कॉलेज सेलेक्ट करना है जिसकी आरओआई ज़्यादा है, मतलब उसकी प्लेसमेंट ज़्यादा है। आप एमबीए क्यों कर रहे हैं? आपको अच्छी प्लेसमेंट के लिए कर रहे हैं, अच्छी नौकरी के लिए कर रहे हैं, अच्छी जॉब के लिए। राइट, सिंपली तो आपको आरओआई जिस भी कॉलेज की ज़्यादा है, आपको वही कॉलेज सेलेक्ट करना है जिसमें रिटर्न आपको ज़्यादा मिले और इन्वेस्टमेंट कम हो। राइट, इन्वेस्टमेंट मतलब आपकी फ़ीस कम लगे एंड आपकी प्लेसमेंट हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हो आपकी प्लेसमेंट होने की। राइट, तो सिंपली आपको करना है क्या, इसमें से आपको टॉप 10 कॉलेजेस सेलेक्ट कर लेनी है आपको, अपने जो परसेंटेज आई है उसके अकॉर्डिंग, एंड सिंपली आपको उसमें से टॉप 5 जो कॉलेज हैं उनमें आपको जाना है एंड जो भी अच्छे इंटरव्यू दे के जीडीपाई वगैरह करके आपको आ जाना है। राइट, एंड उन लेट्स सपोज कि आपको उनमें से ही आपको मतलब हो गए हैं 3-4 कॉलेज ऐसे हैं जिनमें आपका क्लियर हो गया है, जो आपका एडमिशन हो जाएगा। राइट, एंड उसके बाद करना है कि आपको इन चारों में से कैसे सेलेक्ट करेंगे जो सबसे बेस्ट कॉलेज कौन सा है आपके लिए। तो सिंपली आप नेट पे जा सकते हैं और उन जो कॉलेज हैं उनके रिव्यूज़ चेक कर सकते हैं, जो क्या रेटिंग्स है, क्या रिव्यूज़ है, अच्छे हैं। एंड उसके बाद भी अगर आपको सेटिस्फाई ना हो कि कैसा कॉलेज है, तो आप सिंपली उस कॉलेज में जाके उस स्टूडेंट से, जो भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं पढ़ रहे हैं, उनसे जाके आप कांटेक्ट करिए। आप पूछ सकते हैं जो क्या कॉलेज है या नहीं है, आपने जितना पैसा लगाएंगे उतना उससे आपकी प्लेसमेंट होगी या नहीं होगी। तो ये सब आप पता कर लीजिए, उसके बाद ही कॉलेज सेलेक्ट कर लीजिए। राइट, तो इसमें आप जितना अच्छा मतलब कॉलेज सेलेक्ट करेंगे, आपका चांसेस उतने ही ज़्यादा हो जाएंगे कि आपकी अच्छी प्लेसमेंट लग जाए। राइट, एंड जैसे कुछ कॉलेज हैं जैसे एफएमएस दिल्ली के, इसमें मतलब फ़ीस बहुत कम है, 50-60 हज़ार, एंड जो इसके जो प्लेसमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा है। राइट, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। राइट, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, सिंपली यही था आज के इस वीडियो में। तो आपको अच्छे से अच्छे कॉलेज सेलेक्ट करना है, सिंपली आपको। हाँ, एंड तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज़ है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगा तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हमारे चैनल पे इसी तरह के एजुकेशन रिलेटेड, कैरियर रिलेटेड, पर्सनल ग्रोथ से रिलेटेड वीडियोज़ आती रहती है। तो अगर आपको इन सब के बारे में जानना है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में।